नामा लाईव बातमी विश्वासाची सर्वसामान्यांच्या हक्काची शिरूर लोकसभा निवडणुकीच्या अनुषंगाने शिरूर लोकसभा मतदारसंघामध्ये उभे असलेल्या उमेदवारांनी निवडून येण्यासाठी परीने प्रचार यंत्रणा राबवत जास्तीत जास्त मतदारांजवळ पोहोचण्याचा प्रयत्न करत आहेत शिरूर शहरात सुद्धा प्रचाराची रणधुमाळी सुरू आहे माहितीचे उमेदवार शिवाजीराव आढळराव पाटील हे प्रचाराच्या रणधुमाळीत आघाडीवर आहेत आढळराव पाटील यांना प्रत्येक स्तरातील लोक पाठिंबा देत असल्याचे चित्र दिसत आहे आढळराव पाटील यांच्या प्रचारानिमित्त भाजपच्या अल्पसंख्याक महिला प्रदेश अध्यक्ष सुलताना खान शिरूर शहरामध्ये प्रचारासाठी आल्या होत्या शिवाजीदादा हेच खासदार म्हणून निवडून येतील व नरेंद्र मोदी हे देशाचे पंतप्रधान होतील असा विश्वास त्यांनी व्यक्त केला सुलताना खान यांनी शहरातील विविध भागात मतदारांच्या भेटीगाठी घेत आढळराव पाटील यांना मतदान करण्याचे आवाहन केले येडी भाजपा महिला प्रदेश सचिव रेशमा शेख भाजपा शिरूर शहर शहराध्यक्ष नितीन पाचर्णे राष्ट्रवादी काँग्रेस शहराध्यक्ष शरद कालेवार अजित डोंगरे मितेश गादिया केशव लोखंडे शिवसेना शहर प्रमुख मयूर थोरात सुरेश गाडेकर विजय नरके अविनाश जाधव प्रवीण मुथा हुसेन शाह बदाने ઇમરાન પઠાણ નિલેશ નવલે ઉમેશ શેળકે ભરત જોશી રંજન ઝાબરે એજાજ બાગવાન પ્રિયા બિરાદાર અંજલી થોરત શ્રુતિકા ઝાબરે રશ્મી ક્ષીરસાગર ચેતના પિંગળે રાણી થોરત નીલમધુ શર્મા રાજશ્રી શિંદે પૂજા ચોંઘે સચિન ગરૂડે આકાશ ચાકણે રાજેન્દ્ર મહાજન રામદાસ કરંજુલે રાજુ ઘોડકે રંજીત ગાયકવાડ રાહિલ શેખ સંભાજી રણદિવે સુશીલા ગોસાવી મીરા પરદેસી રીટા જાધવ कोमल भगवे सृष्टि करण जुलेस मोटा मोठ्या संख्येने कार्यकर्ते सहभागी झाले सहभागीते हैं कार्यकर्ता से पहले मैं कट्टर मुस्लिम हूँ लेकिन अगर मेरे समाज के बारे में कोई ऐसी बात होती है तो मैं हमेशा अपने कौन के साथ खड़ी हूँ लेकिन मैं 16 साल से बीजेपी में हूँ और 16 साल से बीजेपी में काम कर रही हूँ मुझे नहीं लगता ऐसा कि हमारे मुस्लिम समाज के लिए अल्पसंख्यक समाज के लिए कुछ ऐसा किया गया क्योंकि जहाँ तक ये जो योजनाएं दी गई हैं जो योजना से लोगों को लाभ हो रहा है वो मैं देखती आ रही हूँ और आज मैं जुड़ी हूँ मुझे भी बहुत कुछ सुनने को मिलता है कि बीजेपी में रह के लेडीज हो ये है वो लेकिन मुझे ऐसा कुछ भी कभी भी नहीं लगा इसलिए आज मैं बीजेपी के साथ हूँ और पूरी ताकत के साथ मेरा अल्पसंख्यक समाज बीजेपी के साथ है क्योंकि भारतीय जनता पार्टी एक ऐसी पार्टी है जो हमारा एक परिवार है और हमेशा मुस्लिम महिलाओं के बारे में उन्होंने सोचा है और खासकर अभी बहुत सी ऐसी योजनाएं जिनका लाभ उन तक पहुंचा है और अभी हम बहुत सी ऐसी बातें जैसे कि अभी ट्रिपल तलाक की मुद्दा ही था तो आप देख सकते हैं कि वो ट्रिपल तलाक का मुद्दा ख़त्म हुआ है और जिससे हमारी महिलाओं को उनका अधिकार मिला है दूसरी बात आज पैंतालीस साल की बड़ी उम्र की औरत जो हम कह सकते हैं कि बिना महरम के आज नहीं जा सकती थी हज यात्रा करने तो आज वो हज यद, हज पे जा सकती हैं उनको पूरा अधिकार उस चीज़ का मिला है उसके अलावा बहुत सी ऐसी योजनाएं हैं जो हम आपको तो बता नहीं सकते लेकिन कभी विस्तार में बताएंगे बहुत योजनाओं का लाभ भी हुआ है तो हमेशा हम महिलाए और हम मुस्लिम समाज हमेशा बीजेपी के साथ था और है और हमेशा रहेगा आ, आज आप यहाँ शुरू लोकसभा मतदार संघ में आई तो यहाँ पे आज आप दिन भर यहाँ पे जो प्रचार किया तो आ, क्या लगता है अभी देखिए हम पाँच बजे से यहाँ पे दौरा कर रहे हैं सब खासकर मुस्लिम बहुल इलाके में गए हैं काफ़ी लोगों से मुलाकात की है और लोगों की जो हमने देखा कि अंदर खुशी है जो हमारे खासदार ना होते हुए भी आज उन्होंने जो लोगों की मदद करी है तो हमारे खासदार होने के बाद वो लोगों की क्या मदद करेंगे वो हम लोग अच्छी तरीके से जानते हैं कहते हैं ना जब चांद परवान चढ़ेगा तो कुल आलम देखेगा तो इन हम लोग सब उनके साथ हैं और पूरी पूरी बहुत मतलब पूरी ताकत से उनको वोट देंगे और उनको जिताएंगे महाराष्ट्र नामा लायू बातमी विश्वासाची सर्वसामान्यांच्या हक्काची